हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, मेरा नाम है संजय कुमार और बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटी कंप्यूटर स्टोर के एक नए एपिसोड में। तो आज एक फिर से नया पीसी बिल्ड का वीडियो लेके हाजिर हूं मैं आपके लिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बिल्ड करने वाले हैं बहुत बढ़िया शानदार परफेक्ट यहाँ पे एक बजट गेमिंग पीसी और बहुत शानदार एक अच्छी परफॉर्मेंस वाला पीसी जो कि है AMD राइजन की तरफ से। आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं उसकी कोस्ट 57,000 रुपये, 57,000 का ओनली CPU यहाँ पे हम बिल्ड करेंगे, जो कि मैंने स्पेशली बनाया है कोडिंग के लिए, प्रोग्रामिंग के लिए। तो दोस्तों, मेरे एक कस्टमर जो हैदराबाद तेलंगाना में रहते हैं, उन्होंने मेरे कुछ वीडियोस देखे थे, मुझसे कांटेक्ट किया था कि उनको भी एक पीसी बिल्ड करना है कोडिंग के लिए, प्रोग्रामिंग के लिए। तो मेरे जो कस्टमर है वो बेसिकली स्टूडेंट है, वो इस पर कोडिंग का और प्रोग्रामिंग का काम करेंगे और हल्की फुल्की इस पर गेमिंग करेंगे। तो दोस्तों, आप चाहें तो इस पीसी का इस्तेमाल गेमिंग के लिए भी कर सकते हैं, एडिटिंग के लिए भी कर सकते हैं। बहुत शानदार परफॉर्म करेगा गेमिंग और एडिटिंग में। तो दोस्तों, कस्टमर ने यहाँ पे पेमेंट मुझे काफ़ी पहले ही ट्रांसफर कर दिया था, यहाँ से मैंने पीसी को शिप भी कर दिया था और आज कस्टमर को पीसी वो मिल भी गया और बहुत बढ़िया काम यहाँ पे ये कर रहा है। तो आइए दोस्तों, हम देखते हैं कि हमने कौन कौन से कंपोनेंट्स बिल्ड में इस्तेमाल किए, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या है, फीचर क्या है, कॉस्ट क्या है। इसके बाद में हम इस पीसी को असेंबल करेंगे और असेंबल करने के बाद इस पर कुछ गेम प्ले करके और सिनेबेस टेस्ट करके इसके बेंचमार्क को चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक प्रोसेसर CPU। तो जो CPU हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो AMD की तरफ से आने वाला R5 3500 AMD का Ryzen 5 3500 CPU हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया, जो कि बहुत शानदार एक बढ़िया एंटी लेवल का Ryzen 5 सीरीज का प्रोसेसर रहता है, जो कि बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है गेमिंग और एडिटिंग में। तो दोस्तों, यहाँ पे जो CPU हमने इस्तेमाल किया ये 6 कोर 6 थ्रेड्स में आता है। इसकी जो बेसिक फ्रिक्वेंसी है वो 3.60 GHz रहती है एंड अप टू फ्रिक्वेंसी 4.10 GHz रहती है एंड 19 MB कैशे मेमोरी के साथ में, 19 MB कैशे मेमोरी के साथ में आता है। तो बहुत बढ़िया CPU हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों, यहाँ पे जो CPU हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 12,500 रुपये, 12,500 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों, अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो MSI की तरफ से आने वाला B450M Pro VDH Max, ये वाला बोर्ड हमने इस्तेमाल किया, जो कि एक एंट्री लेवल का B450 चिपसेट का मदरबोर्ड रहता है। बहुत शानदार ये परफॉर्म करता है Ryzen 5 सीरीज के प्रोसेसर के साथ में। तो दोस्तों, यहाँ पे जो बोर्ड हमने इस्तेमाल किया ये 4 RAM स्लॉट में आता है। तो इस पर 4 RAM स्लॉट रहते हैं जो कि 64 GB तक की रैम सपोर्ट करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस मदरबोर्ड के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारा रिव्यू वीडियो देख सकते हैं, हमने इस बोर्ड पर वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो बोर्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 8,900 रुपये, 8,900 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों, नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो Corsair की तरफ से आने वाली 8+8 में 16 GB 3200 मेगाहर्ट्ज की, 8+8 में 16 GB 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है, जो कि बहुत बढ़िया रहेगी, शानदार रहेगी इस बिल्ड के लिए। 16 GB रैम काफ़ी रहती है गेमिंग के लिए, एडिटिंग के लिए। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने 16 GB रैम इस्तेमाल की, जो कि मैंने 8+8 के कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल की है। जब भी आप पीसी बिल्ड करें तो हमेशा रैम को 8+8 के कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल करें, तो ये पीसी हमारा बहुत बढ़िया यहाँ पे परफॉर्म करता है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो रैम हमने इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट 6,500 रुपये, 6,500 में अभी आपको ये मिल जाएगी। तो दोस्तों, नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक हार्ड डिस्क। तो जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की वो सीगेट की तरफ से आने वाली बर्कुड़ागिन 7200 RPM की 1000 GB की 1 TB की हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। तो दोस्तों, मैंने पहले भी कहा है कि जब भी आप हार्ड डिस्क चूज करते हैं तो हमेशा 7200 RPM की हार्ड डिस्क खरीदें, 5400 RPM वाली हार्ड डिस्क आप कभी ना खरीदें। तो दोस्तों, यहाँ पर इस बिल्ड में हमने हार्ड डिस्क का इस्तेमाल किया है, SSD का इस्तेमाल नहीं किया है। तो इसी के अंदर हम विंडो डालेंगे और देखेंगे कि हार्ड डिस्क के साथ में पीसी किस तरह से परफॉर्म करता है। तो दोस्तों, यहाँ पर जो हार्ड डिस्क हमने इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट 3,500 रुपये, 3,500 में अभी आपको ये मिल जाएगी। तो दोस्तों, नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक पावर सप्लाई SMPS। तो जो SMPS हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो कूलर मास्टर की तरफ से आने वाला 550 वाट का 550 वाट का ये SMPS हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया, जो कि बहुत शानदार रहता है, बढ़िया रहता है। दोस्तों, कूलर मास्टर के जितने भी SMPS आते हैं, चाहे वो 450 वाट का या 1000 वाट का, इनकी जो बिल्ड क्वालिटी रहती है बहुत शानदार रहती है और इनके जो वायर्स रहते हैं वो सारे ब्लैक कलर में आते हैं, तो बहुत बढ़िया यहाँ पे ये लगता है। तो दोस्तों, यहाँ पे जो SMPS हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 4,000 रुपये, 4,000 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों, नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है गेमिंग केस कैबिनेट। तो यहाँ पे जो केस हमने इस्तेमाल किया वो है एरोकूल की तरफ से आने वाला साइलोन, एक बहुत शानदार बजट गेमिंग केस हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि साइड से ट्रांसपेरेंट रहता है, साइड में इसमें टेम्पर्ड ग्लास रहता है, आगे इसमें एक स्ट्रिप रहती है जो कि RGB रहती है और पीछे इसमें एक फैन रहता है जो कि नॉन RGB रहता है। तो बहुत बढ़िया यहाँ पे हमने एक बजट गेमिंग केस इस्तेमाल किया है, जो कि बहुत बढ़िया रहेगा इस बिल्ड के लिए। तो दोस्तों, यहाँ पे जो केस हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 3,300 रुपये, 3,300 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों, अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है ग्राफिक्स कार्ड GPU। तो जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो गैलेक्सी की तरफ से आने वाला 1666 GB DDR5 मेमोरी वाला ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि बहुत बढ़िया रहेगा, शानदार रहेगा। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया था कस्टमर को यहाँ पे कोडिंग करनी है, प्रोग्रामिंग करनी है और साथ ही कुछ गेमिंग करनी है, तो ये वाला जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस्तेमाल किया ये बहुत बढ़िया तरीके से परफॉर्म करेगा इस बिल्ड में। तो दोस्तों, यहाँ पे जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस्तेमाल किया ये DDR5 6 GB का ग्राफिक्स कार्ड रहता है, तो बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है गेमिंग में और एडिटिंग में। तो दोस्तों, ये जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 18,500 रुपये, 18,500 में अभी आपको ये मिल जाता है।
तो दोस्तों हमने ये देख लिया कि हमने कौन कौन से कंपोनेंट इस बिल्ड में इस्तेमाल किए, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या है, फीचर क्या है, कॉस्ट क्या है। तो आइए अब हम इस पीसी को असेंबल करते हैं और देखते हैं कि असेंबल करने के बाद ये कैसा दिख रहा है, इसका लुक कैसा, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। इसके बाद में हम इस पर कुछ गेम प्ले करके और सिनेबेंच टेस्ट करके इसके बेंचमार्क को चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
like me. Please, are you there? Is somebody there? Please. I told you God wouldn't let you take me. Please. I need to know what's going on. Dispatch? Oh, God. Everything is just fine here. No need to call anyone. Yes, Father. Praise be to you. No one is coming to save you. God has kept you under the shadow of his wings. Everything is unfolding according to God's plan. I am still here with you. The first seal has been broken. The collapse has begun. And we will take what we need. And we will preserve what we have. And we will kill all those who stand in our way. These harbingers of doom will see the truth. We gotta get out of here. Begin the reaping! We gotta get out of here. Get the fuck off me! Jesus Christ! Get the fuck out of here! Let them burn. That's God's will. This is their punishment. Find the center for the father. Look at him! Keep her out! The Russians will end you! Nothing over here! Sooner we find him, sooner this is over! No mercy for senators that have had! तो दोस्तों जैसे कि आपने देख लिया, यहाँ पे हमने इस पीसी को बना लिया, इस पीसी को असेंबल कर लिया, बहुत बढ़िया दिख रहा है, एकदम शानदार लुक दे रहा है। हमने जिस वीडियो में कैबिनेट इस्तेमाल किया वो एक बजट गेमिंग के इस्तेमाल किया, लेकिन ये बहुत शानदार कैबिनेट रहता है, शायद से ट्रांसपेरेंट रहता है, तो बहुत बढ़िया पीसी हमारे यहाँ पे लगता है।
वहीं अगर हम कंपोनेंट की बात करते हैं तो सारे के सारे हमने बजट कंपोनेंट इस्तेमाल किए, बहुत शानदार। यहाँ पे हमने CPU इस्तेमाल किया 6 कोर 6 थ्रेड्स वाला, जो कि बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है। बोर्ड भी हमने MSI का इस्तेमाल किया B450M, जो कि बहुत बढ़िया रहता है, इसका VRM मतलब शानदार रहता है। रैम भी हमने 16 GB इस्तेमाल किया और ग्राफिक्स कार्ड भी हमने 6 GB DDR5 मेमोरी वाला इस्तेमाल किया, तो बहुत बढ़िया शानदार यहाँ पे हमने कॉम्बिनेशन बनाया है। वहीं अगर हम परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो हमने इस पर कुछ गेम प्ले करके देख ली, जो कि बहुत शानदार चल रहे हैं, बढ़िया काम कर रहा है, काफ़ी अच्छी FPS हमें इस पर मिल रहे हैं। हमने इस पर सिनेमैटिक स्टेज करके भी देख लिया, जो कि बहुत बढ़िया है, शानदार हमें इस पर स्कोर मिला था। मैंने यहाँ पे CPU को 4.0 GHz पे ओवरक्लॉक किया है और रैम को भी 3200 MHz पे करके चलाया, तो बहुत शानदार ये परफॉर्म कर रहा है, काफ़ी अच्छी स्पीड हमें इस पर मिल रही है। तो दोस्तों आप चाहें तो इस PC का इस्तेमाल गेमिंग के रेटिंग के लिए कर सकते हैं, एकदम शानदार परफॉर्म करेगा गेमिंग में और रेटिंग में। तो दोस्तों आप बात करते हैं कि जो कंपोनेंट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किए उनकी इंडिविजुअल कॉस्ट क्या है और पूरे CPU की कॉस्ट कितनी है। तो जो CPU जो प्रोसेसर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 12,500 रुपये, 12,500 में अभी आपको ये मिल जाता है। जो बोर्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 8,900 रुपये, 8,900 में बोर्ड आपको मिल जाता है। जो रैम हमने इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट 6,500 रुपये, 6,500 में रैम आपको मिल जाती है। जो हार्ड डिस्क हमने इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट 3,500 रुपये, 3,500 में हार्ड डिस्क आपको मिल जाती है। जो पावर सप्लाई हमने लिया उसकी कॉस्ट 4,000 रुपये, 4,000 में SMP आपको मिल जाता है। जो गेमिंग केस हमने लिया उसकी कॉस्ट 3,300 रुपये, 3,300 में केस आपको मिल जाता है। और जो ग्राफिक्स कार्ड हमने लिया उसकी कॉस्ट 18,500 रुपये, 18,500 में ग्राफिक्स कार्ड आपको मिल जाता है। तो पूरा जो CPU वन की कंप्यूटर है वो 57,000 रुपये में 57,000 में यहाँ पे हमने बहुत शानदार एक बजट गेमिंग PC, बजट वीडियो एडिटिंग का PC बनाया है, जो कि एकदम शानदार काम कर रहा है गेमिंग में और एडिटिंग में। और जिस काम के लिए हमने PC बनाया था कोडिंग के लिए, प्रोग्रामिंग के लिए, वो काम इस पर एकदम शानदार तरीके से हो रहा है। तो दोस्तों अगर आप भी कोई PC बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग PC, कोई वीडियो एडिटिंग PC या किसी भी तरह का आप कोई कंप्यूटर परचेस करना चाहते हैं, या फिर अगर आप ये वाला PC परचेस करना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.ondoorcomputer.com पर आप विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, जो कि लोकेटेड है लालगढ़ स्क्वायर भोपाल पर। और अगर आप भोपाल में नहीं रहते, भोपाल से बाहर रहते हैं, तो हमसे कांटेक्ट करके या फिर हमारी वेबसाइट पर जाकर किसी भी तरह का PC ऑर्डर हमें दे सकते हैं, जो हम आपके घर पर भेज देंगे 7 दिनों के भीतर। तो दोस्तों अगर आप हमसे PC बिल्ड करवाते हैं, PC परचेस करते हैं, तो गेम्स हम आपको फ्री देते हैं, गेम्स का कोई चार्ज नहीं रहता है। साथ ही जो हमारी असेंबलिंग सर्विस रहती है वो भी फ्री रहती है। और अगर आप भोपाल में रहते हैं, भोपाल में रहकर आपने PC परचेस किया तो फ्री होम डिलीवरी करके भी हम आपको देते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी तरह के वीडियोस और भी देखना चाहते हैं PC बिल्ड के बारे में, कंप्यूटर के बारे में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।